والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى عباد الله الصالحين أما بعد فبسم الله الرحمن الرحيم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال ليس شيء أكرم على الله من الدعاء وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال الدعاء مخ العبادة وعن النعمان بن بشير عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال الدعاء هو العبادة أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس قول نور سے آج کی گفتگو کا آغاز کرنا چاہیں گے جس میں دعا کی اہمیت پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رہنمائی فرمائی. گزشتہ نشست میں ہم نے قرآن حکیم کے پاکیزہ الفاظ میں تلاوت کیا تھا کہ دعا کی مذہب میں کیا اہمیت ہے. جہاں تک دعا ہماری ضرورت ہے یہ تو ہم بہت زیادہ جانتے ہیں, البتہ مذہب میں دعا کو کیا مقام حاصل ہے گزشتہ نشست میں ہم نے قرآنی آیات ملاحظہ کی. آج کی نشست میں ہم رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اقوال مبارک سے روشنی حاصل کرنا چاہیں گے. میں کوشش کروں گا کہ زیادہ سے زیادہ رسول پاک علیہ السلام کے فرمان ہم سماعت کر سکیں. اپنے تبصراتی الفاظ کم سے کم میں آپ کی خدمت میں بیان کروں. حضور رحمت عالم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ دعا سے بڑھ کر اللہ کے ہاں کوئی اکرام والی اور عزت والی چیز نہیں ہے. دعا میں بندہ منگتا بن جاتا ہے اور سوالی بن جاتا ہے اور مانگنے والا, اور آپ جانتے ہیں کہ مانگنے والے کی شخصیت میں ایک قسم کا عجز ہوتا ہے, یا پھر ہمارے ماحول میں جو مانگنے والا ہے اسے گھٹیا ذلیل تصور کیا جاتا ہے. تو ہم بندے جب اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں تو ہم اپنے آپ کو بہت گھٹیا, عاجز, مسکین, ذلیل, فقیر, جتنے بھی کم درجے والی چیزیں ہیں ہمارے ماحول میں, تو ہم اللہ کے سامنے بن جاتے ہیں. تو اللہ کے سامنے اپنے آپ کو کم تر تصور کرنا یہ بہت پسندیدہ چیز ہے اللہ رب العالمین کے دربار میں. تو میں دو جملوں میں یوں کہنا چاہوں گا, ہم اگر اللہ کے ہاں دعا کریں تو اس میں ہماری طرف سے ذلت کا اور کم ہونے کا احساس ہے, اور اگر انبیاء پاک اور اولیاء پاک اللہ کے دربار میں دعا کریں تو ان کی طرف سے اللہ کے دربار میں عجز, منکسر المزاج ہونا, تواضع ہونا, اور اللہ کے مقابلے میں اپنے آپ کو بہت کم جاننا, اس طرح کا احساس چونکہ بیدار ہوتا ہے. تو رسول پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ دعا سے زیادہ عزت والی اللہ کے دربار میں کوئی چیز نہیں ہے. حضرت انس بن مالک ارشاد فرماتے ہیں کہ رسول پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا الدعاء مخ العبادہ, جو دعا ہے یہ عبادت کا مغز ہے. اس کو دو طریقے سے ہم سمجھ سکتے ہیں. ایک طریقہ تو میں گفتگو کے لیے یوں عرض کرنا چاہوں گا کہ دعا بھی عبادت ہی ہوتی ہے, بلکہ عبادت نہیں بلکہ عبادت کا مغز ہوتی ہے. یعنی دعا کو عبادت کہا گیا اور اعلیٰ درجے کی عبادت کہا گیا. ایک میں نے یہ چیز آپ کی خدمت میں بیان کرنا چاہی, اور دوسرے الفاظ میں میں یوں کہوں گا کہ
ये कहना कि दुआ इबादत का मगज़ है, भाई दुआ में मगज़ आप जानते हैं कि जिस्म का बड़ा अहम तरीन और इज्जत वाला हिस्सा शुमार किया जाता है, तो दुआ को मगज़ कहना वो भी इबादत का, इसमें ये बारीक इशारा मौजूद है, एक है सिर्फ दुआ करना और एक है कि इबादत करके तो फिर दुआ करना। दुआ करना सिर्फ दुआ करना है, लेकिन ये दुआ मगज़ बन जाएगी अगर इबादत करने के बाद दुआ की जाएगी। मैं बारीक बारीक इशारात साथ साथ करता चला जाऊंगा ताकि आइंदा जब हम नताएज सीखना चाहें तो बहुत सारी बातें गुज़श्ता ज़मानों में हम सीख चुके हों। तो मैं एक इशारा अभी आपसे कर रहा हूँ। एक साहिब वो हैं जो कभी भी अल्लाह के दरबार में नहीं पहुँचते हैं, ना मस्जिद में, ना वहाँ जहाँ अल्लाह बुलाए, ना वहाँ नजर आए जहाँ मजहब का तकाजा हो, सिर्फ मांगने पर उनका जोर हो। तो अल्लाह दे या ना दे मैं नहीं जानता हूँ। अलबत्ता एक शख्स वो है जो पहले अल्लाह की माने, इबादत करे, इबादत के लिए सर रखे, अपने आप को झुकाए और उसके बाद कहे कि मौला करीम अता फरमा। तो हुजूर ने फरमाया कि इबादत तो इबादत थी, ये जो बात में तूने हाथ उठाए है ना, ये उसकी भी जान है, ये उसका भी, उसके लिए भी मगज का काम करता है। इसी हदीस शरीफ में आज की खिदमत में कहना चाहूंगा, रसूल अकरम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया दुआ खुद इबादत है। और इस हदीस के कहने से आज मुझे एक चौथा मकसद और मुद्दा हासिल हुआ, मैं आपकी खिदमत में बयान करता हूँ। दुआ को खुद इबादत कहा गया, यानी अल्लाह के दरबार में मांगना, ये मांगना खुद भी एक इबादत है। ये कहकर मैं किस मुद्दा की तरफ इशारा करना चाहूँगा, इससे कबल मैंने मुख्तलिफ नशिस्तों में या मुख्तलिफ हवाला जात में कभी आपको ये हदीस पाक बताई थी, आज फिर आ रही है, लेकिन मैं जब आएगी तो फिर वहाँ बयान नहीं करूँगा, यहीं बयान करके तो अपना मकसद नंबर चार हासिल करना चाहूँगा। हुजूर रहमत पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया था कि जब भी बंदा मुसलमान कोई दुआ करता है तो अल्लाह ताला इसकी दुआ को तीन तरीके से कबूलियत अता फरमाता है। या तो यूं कबूल होती है दुआ कि बंदा जो मांगता है अल्लाह वही उसे अता भी फरमा देता है, और ज़िंदगी में कई बार हमारे साथ भी ऐसा हो चुका है। कभी ऐसा होता है कि बंदा जो कुछ तलब करता है अल्लाह जानता है कि इसके लिए फ़िलहाल ये चीज़ देना मुनासिब नहीं है, तो अल्लाह उस मांगी हुई दुआ के बदले में कोई आने वाली मुसीबत टाल देता है। तो ये भी हमने ज़िंदगी में कई बार पाया कि हम मौत के करीब से वापस पलट आए, हम बहुत बड़े फसाद और हंगामे और हादसे के करीब से बच गए। तो जानना चाहिए कि पिछले ज़मानों में कोई दुआ की होगी आपने बहुत बड़ी सारी, तो अल्लाह ने तुम्हें वो तो नहीं दिया होगा, लेकिन उसके बदले में आज तुम्हें इस आफत से बचा लिया होगा, ऐसा भी होता है। तो दुआ कबूल हुई, जो मांगा वही मिल गया, या फिर जो मांगा उसके बदले में अल्लाह ने कुछ और तुम्हें नवाज दिया। और तीसरी हालत, रसूल पाक अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि अगर जो मांगा वो भी ना मिला और उसके बदले में अल्लाह ने कोई मुसीबत भी ना टाली, तो अब दुआ यूं कबूल होती है, तुम्हारी सारी दुआओं को समेट कर संभाल लिया जाता है, अल्लाह के इल्म में वो महफूज हो जाती है, क़यामत वाले दिन तुम्हारी तमाम दुआओं को इकट्ठा करके तो तुम्हारे नेकियों के नामे आमाल वाले पलड़े में डाल दिया जाएगा। तो ये भी कबूलियत तो हुई, कुछ मिला तो है और नवाजिश हुई तो है। यह तीन हालतें इससे कबल मैं आपकी खिदमत में बयान कर चुका हूँ, और आज एक चौथी हालत बयान करना चाहता हूं। रसूल पाक अलैहिस्सलाम का यह कलाम मुबारक कि दुआ खुद इबादत है, भाई इबादत कहना यह इस बात की तरफ खालिस इशारा कर रहा है कि जो तुम मांगो वो मिले या ना मिले, लेकिन यह जो तुम काम कर रहे हो ना, मांगने वाला जो काम कर रहे हो, इस पर चूंकि यह इबादत है तो अल्लाह इबादत वाला अजर तो तुम्हें अता फरमा ही रहा है। अल गर्ज, दुआ करने वाला किसी हालत में भी महरूम नहीं होता। पहले तक मैं तीन कहा करता था और आज मैं चौथी बात मिलाकर यूं कह रहा हूं कि दुआ करने वाले के हिस्से में चार मकासिद में से कोई ना कोई मकसद उसे जरूर हासिल हो जाता है, या जो मांगा फौरन मिल गया, या मांगी हुई शय के बदले में मुसीबत टल गई, या उसकी दुआ क़यामत वाले दिन के लिए जख़ीरा बन गई, और चौथी हालत यह है कि दुआ इबादत है। जब इबादत है तो अल्लाह ताला इस इबादत के करने पर भी अजर अता फरमा देता है।
چند دن پہلے کی ایک نشست میں مجھے یاد ہے کہ میں اپنے استاد گرامی حضرت علامہ سید ریاض حسین شاہ صاحب کے پاس بیٹھا ہوا تھا, تو کوئی کال آئی تو اس صاحب نے بڑے زور و شور سے کہا کہ جی مہربانی کریں, یہ ہو گیا وہ ہو گیا, آپ میرے لیے دعا فرما دیں. شاہ صاحب کی بلا نے بہت ڈھیر ساری اس کو دعا دے دی. فون بند ہوا تو مجھ سے کہنے لگے, یار میرے کہنے پر اللہ دے یا نہ دے یہ تو اللہ کا معاملہ ہے, لیکن مجھے ایسا کرنے سے عبادت کا اجر تو ہو ہی گیا ہے نا, یعنی عبادت مانگنا مستقل عبادت ہے, اب یہ فرض درجے میں تو نہیں ہے, اب چاہو تو آپ کم مانگ لو, چاہو تو آپ زیادہ مانگ لو, چاہو تو آپ اس سے بھی زیادہ طلب کر سکتے ہو. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہ من لم اسأل اللہ یغضب علیہ او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام. جیسے آپ جانتے ہیں کہ نماز نہ پڑھنے والے پر اللہ کا غضب برستا ہے, روزے نہ رکھنے والے پر اللہ کا غضب برستا ہے, زکوٰۃ میں کوتاہی کرنے والے پر اللہ کا غضب برستا ہے, جس پر حج فرض ہوا اور وہ حج ادا نہیں کر رہا, ایسے ہی ٹالم ٹولے میں لگا ہوا ہے, اگلے سال اگلے سال اگلے سال اگلے سال, کہیں ایسا نہ ہو کہ حج پر جانے کی بجائے وہ خود کہیں اور ہی چلا جائے اور اسے پھر حج کا زمانہ ہی میسر نہ آ سکے, تو ٹالم ٹولا کر رہا ہے. اس بندے پر اللہ کا غضب برستا ہے کہ اللہ کے حکم کی نافرمانی کر رہا ہے. بس ایسے ہی ان تمام احکام میں جن میں نہ کرنے پر اللہ کا غضب برس جاتا ہے. آئیے ایک اور میں آپ کے علم میں اضافہ کرنا چاہوں گا. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اللہ ایسا نوازنے والا ہے, اللہ ایسا نوازنے والا ہے کہ اگر اللہ سے سوال نہ کرے کوئی شخص, نہ مانگے, ہاتھ نہ پھیلائے, تو اللہ تعالیٰ اس پر جلال فرماتا ہے, اللہ اس پر غضب فرماتا ہے کہ تو بندہ ہو کر مجھے مانگ کیوں نہیں رہا ہے, میں جب دینا چاہتا جو ہوں, میں جب نوازنا چاہتا جو ہوں, میں جھولی بھرنے کے لیے آوازیں مارجو رہا ہوں, تو تم مجھ سے سوال کرتا کیوں نہیں ہے. یہ مغالطہ ذرا ہٹانا چاہیے, مغالطہ ذرا ہٹانا چاہیے. بھائی ابراہیم خلیل اللہ کا مقام ان کا مقام ہے, وہ نبی ہیں رسول ہیں, آپ ان کے مقام کو پہنچ تو نہیں سکتے ہو نا. ویسے بھی میں آپ کو بتاؤں, آپ کے لیے رسول اللہ علیہ الصلاۃ والسلام کے مذہب میں جو قوانین اترے آپ انہیں فالو کریں گے. پہلے انبیاء کی شریعتوں میں جو کچھ تھا رسول فرمائیں گے تو ہم انہیں فالو کریں گے, وگرنہ ہم پر لازم کہ رسول پاک علیہ السلام کے مذہب مبارک کی تابعداری کریں اور تقلید کریں. یہ جملے میں نے کیوں بول دیے, بعض احباب سے یہ کلام سننے میں آیا کہ ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا جا رہا تھا تو اس موقع پر آپ نے, جب فرشتہ آیا کہ جی آپ اللہ سے دعا کریں یا پھر کیا میں آپ کو ہٹا دوں یہاں سے, کوئی آپ کی مدد کروں, جو تفصیل وہاں موجود ہے میں ایک اشارہ نکالنا چاہتا تھا, تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا میرا اللہ میرے حال کو خوب جاننے والا ہے, میں کیوں شکوہ کروں, میں کیوں شکایت کروں, میں کیوں اسے کہوں کہ اے اللہ میرے ساتھ ایسا کر, میرے ساتھ ایسا کر, میرا اللہ خوب میرے حالات کو جاننے والا ہے. جی ہاں, تو لہٰذا ہم بھی دعا نہیں کریں گے, اللہ ہمارے حال کو خوب جاننے والا ہے. کیا آپ خلیل اللہ ہو, کیا آپ پیغمبر ہو, کیا آپ اس محبت کے مقام پر فائز ہو, کیا اللہ کی نظر عنایت میں جو درجہ ہوتا ہے کیا آپ اس درجے پر فائز ہو. تو میری جان ہمیں یہ حکم دیا گیا باوجود اس بات کے کہ اللہ جانتا ہے, باوجود اس بات کے کہ اللہ جانتا ہے, رب کائنات ہی فرما رہا ہے نہ مانگو گے تو میں غضب کروں گا. حضور رحمت عالم یہ اشارہ بلکہ صراحت فرما رہے ہیں, مانگنے والوں پر اللہ خوش ہوتا ہے, نہ مانگنے والے پر اللہ جلال فرماتا ہے. میاں وہ صوفیہ بنو, وہ مسلمان بنو جن کی مسلمانی رسول پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے کلام مبارک مذہب مبارک کے تابع ہوا کرتی ہے. مذہب میں کتنی چیزیں ایسی ہیں اللہ جانتا ہے لیکن پھر بھی کچھ ہوتا ہے, اللہ رب العالمین جانتا ہے لیکن پھر بھی کچھ ہوتا ہے. مثلا یہ دیکھیے, ایک بار رسول پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, یعنی مثالیں بے شمار ہیں کہ بہت کچھ جاننے کے باوجود اللہ تعالیٰ کچھ ظاہری اہتمام فرما دیتا ہے. بھائی مثلا یہ دیکھیں, حضور ارشاد فرماتے ہیں کہ دن کے ٹائم جو کچھ بھی کائنات میں ہوتا ہے تو یہ ہونے کے لیے فرشتوں کی ڈیوٹیاں لگ جاتی ہیں,
अल्लाह पाक उन्हें फरमाता है कि तुमने ये करना है, ये करना है, ये करना है, ये करना है। फरिश्ते वो ड्यूटियों लेकर आ जाते हैं, कब आते हैं? फजर के वक्त में आते हैं। और कब तक रहते हैं? असर के वक्त तक रहते हैं। फिर हुजूर ने फरमाया कि असर के टाइम ये वापस चले जाते हैं, तो असर के वक्त नए फरिश्ते और आ जाते हैं जिन्होंने सारी रात ड्यूटी करनी है। किसने क्या करना है, किसके साथ क्या होगा, गिराना, उठाना, मारना वगैरह वगैरह। तो फरिश्ते सारी रात ड्यूटी देकर फजर के टाइम वापस चले जाते हैं। अब जुमला सुनिएगा जिसकी खातिर मैंने यह हदीस आपके सामने पढ़ना चाहिए। हुजूर फरमाते हैं फजर को जो आए थे, जब असर के वक्त जाते हैं ना वापस, तो अल्लाह ताला पूछता है बताओ मेरे बंदे किस हाल में थे। अब यहां रुक करके मुझे बताइए, क्या अल्लाह को मालूम नहीं है अल्लाह के बंदे किस हाल में थे? भाई अल्लाह को मालूम है, उसी ने फरिश्तों को भेजा, वो जानता भी है। लेकिन जानने के बावजूद कुछ है, जानने के बावजूद कुछ है जो अल्लाह रहमत के आसार जाहिर फरमाना चाहता है। तो फरिश्ते कह देते हैं, या रब्बे करीम, हम जब गए थे ना फजर के वक्त तो वो तब भी नमाज पढ़ रहा था, और जब हम आए हैं असर के वक्त वो तब भी नमाज पढ़ रहा था। असर वाले फरिश्ते जब आए फजर के टाइम वापस जाएंगे, तो अल्लाह उनसे फिर पूछता है भाई मेरे बंदों को किस हाल में छोड़ा। तो हालांकि अल्लाह जानता है, लेकिन फिर भी पूछता है। फरिश्ते कहते हैं रब्बे करीम, हम जब गए थे असर के वक्त तो भी नमाज पढ़ रहे थे, अब आए हैं फजर के वक्त तो भी नमाज पढ़ रहे हैं, तो क्या अल्लाह जानता नहीं है? जानता है। तो फिर ये गवाहियों का निजाम चलाना बेशुमार हिकमतों की खातिर अल्लाह रब्बुल आलमीन फरिश्तों को भेजता है, पूछता है, उनसे सवाल करता है, उनसे जवाब पाता है। इसी वजह से ये चूंकि दो वक्त बड़े खास हैं, फजर का वक्त और असर का वक्त, तो रसूल पाक अलैहि सलाम इरशाद फरमाया करते थे मन सल्लल बर्दैन लन यदखुलन्नार, जो शख्स दो ठंडी नमाजें पढ़ता है अल्लाह उसे दोजख में दाखिल नहीं फरमाएगा। तो पूछा गया हुजूर ये दो ठंडी नमाजें कौन सी हैं? फरमाया कि क़बला तुलूउ शम्सी व क़बला गुरूबिहा, फजर सूरज तुलू होने से पहले वाली और सूरज डूबने से पहले वाली। मुराद ये थी कि फजर और असर की नमाज। ये एक हदीस मैंने आपकी खिदमत में तिलावत की ये बताने के लिए कि सब कुछ अल्लाह जानता है, लेकिन फिर भी उसने जैसे कहा वैसे होगा और वैसे होना चाहिए और हमें वैसे ही करना है। लिहाजा ये कहकर आप हाथ बंद कर लें, हम नहीं मांगते अल्लाह से, क्योंकि वो जानता है हमारे हाल को, खूब जानता है जी। जानने के बावजूद उसी ने इरशाद फरमाया है कि मेरा बंदा जब भी सवाल करेगा मैं उसे अता फरमाऊंगा, वो जब भी हाथ उठाएगा मैं उसके हाथ को भर दूंगा, वो जब भी कशकोले तलब दराज करेगा तो मैं उसके कशकोले तलब में अपनी रहमतें दूंगा। जानना और चीज है। वैसे मुझे बताना, मैं एक जुमला बताऊंगा ताकि आपका जहन मुतमाइन हो जाए। अल्लाह जानता है मुझे, तो क्या अल्लाह मुझे जानता है कि मैं इस वक्त बीमार हूं, मेरी जरूरत क्या है? तो इस जानने की वजह से क्या मेरी तरफ से कोई आजजी अल्लाह के दरबार में गई है? जी नहीं, मैं तो जैसा था वैसा रहा, मैंने कुछ भी जब नहीं किया तो ना मैं आजिज बन सका, ना मैं मस्कीन बन सका, ना मैं तवाजो कर सका, कुछ भी नहीं। अगर मैं सवाल ना करूं, दुआ ना करूं, ये सोचकर कि अल्लाह जानता है ना, भाई यहां से एक बात तो समझ आ गई, अल्लाह जानता है, तो क्या मेरी तरफ से कोई इकदाम में आजजी हुआ? मेरी तरफ से क्या तवाजो और इनकिसारी का कोई इकदाम हुआ? जवाब यह है कि नहीं। सूरत नंबर दो, अल्लाह मेरे हालात को जानता है, मैंने फिर भी कह दिया रब्बे कायनात दे दे, मांगता हूं अता फरमा दे। अब दो चीजें हासिल हुई, एक तो ये कि अल्लाह मेरी हालत को जानता था, दूसरी ये भी कि मेरी तरफ से अल्लाह की दरबार में इज्जत और इनकिसारी गई, जिल्लत गई। ए अल्लाह मैं मांगने वाला हूं, तू देने वाला है, दे दे। तो ये मांगना ये तुम्हारी हालत की इज्जत और इनकिसारी पर दलालत करने वाला है। रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया अगर कोई शख्स अल्लाह से सवाल न करे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उस पर गजब फरमाता है। अगला फरमान आलीशान मैं तिलावत करने लगा हूं। अन अबी हुरैरा रदियल्लाहु तआला अन्हु काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम मन सर्रहु अन यस्तजीब अल्लाह लहु इंद अश्शवाइद वल कर्ब फलयुक्थिर अद्दुआ फिर रिखा أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم। मुझे अपने उस्ताद गिरामी का बयान किया हुआ एक लतीफ़ा याद पड़ता है, बल्कि यहाँ जब तशरीफ़ लाए थे आखिरी बार तो वो लतीफ़ा आपने उस दरस कुरान में सुनाया भी था। वो आपका पुराने ज़माने का कोई शागिर्द, वो फलों का टोकरा लेकर तो वो मुलाकात होगी सरेरा
तो शाह साहब फरमाने लगे, भाई ये किधर जा रहे हो? कहने लगा, जी सीपीओ साहब को देने जा रहा हूँ। पूछा, क्यों? कहा, जी के कल को कोई काम पड़ सकता है ना, तो आज दूंगा तो कल का कोई काम हल हो पाएगा ना। आज काम नहीं था लेकिन वो देने जा रहा था ताकि कल को कोई काम पड़ जाए तो मामला जरा आसान हो जाए। ये घटिया मिसाल है। हदीस पाक में कितना सोना उनवान कायम किया रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने। हुजूर फरमाते हैं कि इंसान की दो हालतें हैं, एक हालत ये है कि वो खुशियों में होता है, एक हालत ये है कि वो गमियों में होता है। कभी उसकी जिंदगी में मुस्कुराना है, कभी उसकी जिंदगी में रोना है, कभी उसकी जिंदगी में उठना है, कभी उसकी जिंदगी में गिरना है, वगैरह वगैरह। तो अब सुनिए, एक मुस्बत हालत और एक मनफी हालत। तो रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर वो शख्स जो चाहता है कि जब वो गिरे तो अल्लाह उसे नवाजे, जब वो पटक दिया जाए तो अल्लाह उसे नवाजे, जब वो रोए तो अल्लाह उसे नवाजे, जब वो परेशानी में हो तो अल्लाह उसे नवाजे, जो ये चाहता है हुजूर वो क्या करे? फरमाया कि जब वो खुशहाल होता है ना तो अल्लाह के सामने खुद हाथ फैलाया करे, जब वो हंस रहा होता है अल्लाह के सामने खूब हाथ फैलाया करे, जब अल्लाह की बड़ी इनायात होती है तो उस वक्त वो खूब हाथ फैलाया करे। गोया खुशहाली के जमाने में अल्लाह के सामने आ जाने वाला, खुशहाली के जमाने में अल्लाह के सामने हाथ फैलाने वाला, खुशहाली के जमाने में अल्लाह के सामने झुक झुक जाने वाला। हुजूर फरमाते हैं जब इस पर बदहाली आएगी तो इसके एक कहने पर ही अल्लाह रब्बुल आलमीन इसकी बदहालियों को खत्म फरमा देगा। औ कमा कालन नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम من سره أن يستجيب الله له عند الشوائد والكرب فليكثر الدعاء في الرخاء। جو شخص چاہتا ہے کہ شوائد اور کرب اور مصیبت اور پریشانی میں اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں کو قبول کرے، اسے چاہیے کہ خوشحالی کے زمانے میں وہ خوب دعائیں کرے۔ آپ سمجھے نہیں حضور تمہیں کس لائن پر لگانا چاہتے تھے، हुजूर तुम्हें किस लाइन पर लगाना चाहते थे? रसूल पाक अलैहिस्सलाम चाहते थे कि मुसीबतों में जो तुम्हें अल्लाह खूब याद आता है, तो जब तुम मुसीबतों में नहीं होते हो तब भी तो अल्लाह याद रहे ना। हुजूर तुम्हें ये बात समझाना चाहते थे, जब तुम मुसीबत में नहीं हो, जब तुम परेशानी में नहीं हो, हंस रहे हो, मुस्कुरा रहे हो, तो उस वक्त अगर तुम्हें अल्लाह याद रहे तो ये ऐसा है कि जब तुम परेशान हो जाओगे तो तब का तुम्हारा याद करना तुम्हारे लिए बड़ा मुफीद हो जाएगा, वगरना जिंदगी अनबैलेंस है। खुशहालियों में तुम मौज मस्तियां करो, मजे उड़ाओ, आवारा फिरो, बदमाशियां करो, घूमो फिरो, और कोई अल्लाह की बात ना मानो, जब परेशान हो जाए तो फिर हो जाए अल्लाह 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 अल्लाह, तू ही है, तू ही है। वो फिर भी करीम है, दे देता है, वो फिर भी करीम है, दे देता है। मैं ये नहीं कहता कि अल्लाह तब देता नहीं है, वो फिर भी करीम है, वो रहमान है, वो झोलियां भर देता है। लेकिन अगर कहीं तुम वैसे आओ तो कितनी इज्जत पाओगे जैसे आने का तुम्हें रसूल पाक अलैहिस्सलाम हुक्म इरशाद फरमा रहे हैं। अन अबी हुरैरा रदियल्लाहु तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم لا ينفع حذر من قدر والدعاء ينفع ما لم ينزل القضاء وان البلاء والدعاء لا يلتقيان بين السماء والأرض فيعتلجان إلى يوم القيامة رواه البزار أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم। رسول پاک علیہ السلام نے ایک عجب لڑائی بیان کی۔ یہ میں نے آپ کو سمجھانے کے لیے کہا کہ ایک عجب لڑائی بیان کی۔ اس حدیث میں میں بیان کرنا چاہتا ہوں کہ حضور نے کیا ارشاد فرمایا۔ مجھے کچھ رکنا ہے تو رک کر کے میں کچھ جملے تیار کروں گا، جملے تیار کروں گا تو پھر آپ کو یہ حدیث میں سمجھا پاؤں گا۔ رسول پاک علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ بندے کا مانگنا اللہ رب العالمین کے ہاں یہ ذرا تین کو حالتیں اس کی ہوتی ہیں۔ ایک شے ہے بندے کی زندگی میں جو اسے بچا لیتی ہے، ایک شے ہے بندے کی زندگی میں جو اسے گرا دیتی ہے۔ تقدیر بندے کا لحاظ نہیں کرتی، جو تقدیر اتر چکی ہے، بندہ اگر نبی بھی ہو میں کہوں گا کہ تقدیر جب اترتی ہے تو آپ نے دیکھا کہ طائف میں مبارک جسم سے خون کے قطرے ٹپک گئے نا، پتھروں کی برسات ان کافروں بدماشوں نے کر دی نا، یہ تقدیر ہے، اللہ کی طرف سے محبت کی آزمائش ہے۔ تو تقدیر اتنی زور آور چیز ہے کہ اولیاء بھی اس کے زد میں اگر آ جائیں، اللہ کا حکم ہو جائے تو پھر وہ بھی تقدیر پر شکر کرتے ہیں۔ اسی لیے ہمیں رسول اللہ علیہ السلام نے تقدیر پر ایمان لانا بتایا۔ تو تقدیر جیسے بندے کی زندگی میں خوشحالیاں بھرتی ہے اگر اچھی ہو، تو ایسے ہی تقدیر بندے کی زندگی میں غم بھی بھر دیتی ہے۔ تو جملہ محفوظ کر لیجئے، تقدیر آئے تو بندے کو گرا کے رکھ دیتی ہے، جو حکم تقدیر کے اندر بھرا ہوتا ہے بندے کو وہ سہنا پڑتا ہے۔ کئی بچے جوانی میں اللہ واپس لے لیتا ہے، حالانکہ لوگ بولتے رہ جاتے ہیں ابھی اس نے دیکھا ہی کیا تھا،
अभी इसने खुशियां पाई ही नहीं थी, अभी तो ये माँ और बाप के दिल का दुलारा था। वो लोग बोलते रह जाते हैं लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें वापस बुला लेता है। ये अभी हाल ही में इस्लामाबाद में तैयारा गिरा, तो क्या आपने खबरें ना सुनी कि परसों अभी शादी हुई, हनीमून मनाने के लिए वो मरी आ रहे हैं, तो रब्बुल आलमीन ने उन्हें बुला लिया। अब हर जुबान पर क्या क्या जुमले होंगे आप जानते हैं। तो तकदीर नहीं लिहाज करती, खुशियों का, गमियों का, जवानियों का, बुढ़ापों का, अपनों का, बेगानों का, तकदीर ने जब आना है बंदे को जो तकदीर में भरा है वो दे देना है, गमों के पहाड़ उस पर तोड़ देने हैं। एक शय है जो जिंदगी में खुशियां भरने वाली होती है और उसका नाम होता है दुआ। दुआ में हमेशा हम खुशी ही मांगते हैं, हम खैर ही मांगते हैं, कभी हम दुआ में मंदा पहलू नहीं मांगते। वो बेवकूफ आदमी है जो मंदा पहलू मांगे और वो भी किसी और के लिए। रसूलुल्लाह ने बैन लगा दिया, ये मेरा उनवान यहां का नहीं था लेकिन जुमला आ गया तो बता देता हूं। हुजूर ने फरमाया जो शख्स किसी के नुकसान की दुआ करता है, रिश्तों को तोड़ने की दुआ करता है, मुसलमानों के शर की दुआ करता है, अल्लाह कबूल ही नहीं फरमाता है। अल्लाह ताला उस दुआ को रद्द फरमाता है, चल हट मेरे बंदों के बारे में तू बुरा सोच रहा है। अल्लाहु अकबर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। तो बंदे की जिंदगी में खुशियां डाल देती है एक शय, उसका नाम है दुआ। बंदे की जिंदगी में गम डाल देती है एक शय, उसका नाम है तकदीर। तो आइए मैं बताऊं कि तकदीर, और वैसे आपको मैं इशारा दूं कि तकदीर क्या है और कजा क्या है, दो तीन जुमले में अगर समझ पाओ तो मैं कह देता हूं। अल्लाह ताला जो फैसले कर दे और अभी तक जाहिर ना हो, मसलन मेरी जिंदगी के हजारों फैसले हो चुके हैं लेकिन अभी तक वक्त बा वक्त जाहिर होंगे, कुछ आज, कुछ कल, कुछ परसों, कुछ तरसों, जो फैसले हो चुके हैं अभी तक जाहिर ना हो तो उन्हें कहा जाता है कि ये तकदीर है। और फिर जब वो जाहिर हो जाएं तो उसी तकदीर को फिर कहते हैं कि अब ये कजा है। वो जो आप कहते हो कजाए इलाही से फौत हो गया, तकदीर इलाही तो कब से चल चुकी थी, इसने आज मर जाना है, जिस दिन वो मर गया अब आपने बोल दिया कजाए इलाही से वो मर गया, यानी वो तकदीर वाला फैसला आज जाहिर हो गया। तो फैसले के जाहिर हो जाने को कजा कहते हैं, जब तक वो जाहिर ना हो, पर्दे में हो, उस वक्त तक उसे तकदीर कहते हैं। तो सुनिए रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने कैसी जंग इरशाद फरमाई, फरमाया कि अगर दुआ बंदा पहले कर दे और तकदीर बाद में नाजिल हो, नहीं यहां से नहीं जहां से हुजूर ने शुरू फरमाया, फरमाया अगर तकदीर पहले नाजिल होना शुरू हो जाए और बंदा दुआ बाद में करे। समझने के लिए हम एक पॉइंट मुकर्रर कर लेते हैं, मसलन 8 बजे आज एक तकदीर उतरनी थी मेरे खिलाफ, मसलन उतरनी थी कि आज मेरे साथ ये हो जाएगा 8 बजे दिन को, मसलन तकदीर उतरनी थी और मैंने आज सुबह ना फजर पढ़ी, ना दुआ की, ना तहज्जुद पढ़ी, ना दुआ की, ना कुरान पढ़ा, ना दुआ, कुछ भी ना किया, 8 बज गए, तकदीर नाजिल होना शुरू हो गई, मैं उठा ही लेट, मैंने कहा चलो यार उठे हैं तो नमाज तो पढ़ लें, 9 बजे मैंने नमाज पढ़ी फजर की और नमाज पढ़ने के बाद मैंने कहा चलो दुआ कर लें, मैंने कहा ए अल्लाह आज का दिन खैर व अफियत से गुजर जाए, दुआ खैर की मांगी लेकिन तकदीर पहले उतर चुकी है। हुजूर ने फरमाया अब आज तकदीर तुम्हें गिरा कर रहेगी, तुम्हारी दुआ से तकदीर आज रुकेगी नहीं। तो अगर दुआ लेट हो जाए, तकदीर पहले उतर आए तो आज तकदीर जीत जाएगी और तुम्हारी दुआ हार जाएगी। अजर मिलेगा तुम्हें, इबादत है, लेकिन जो तुमने मांगा वो शायद ना मिल सके। अब तुम्हें आज गिरना ही होगा, आज एक्सीडेंट होना ही होगा, जो आज तुम्हारे लिए मनफी है वो तुम्हें मिलना ही होगा। तो हालत नंबर 1, तकदीर पहले उतरे दुआ बात में चढ़े तो आज तुम्हें गिरना पड़ेगा, आज तकदीर का निशाना बनना पड़ेगा। आगे आ जाइए, अब हदीस का दूसरा हिस्सा, फरमाया कि अगर तुमने दुआ पहले कर दी, वो तुम तो तहज्जुद के लिए उठे तो मौला मेहरबानी फरमाना, आज करम नवाजी करना, खैर का दरवाजा बंद ना होने देना, तुमने वो सुबह सुबह दुआ कर ली तो दुआ तुम्हारी चढ़ चुकी है, वो कब से तकदीर उतर रही है, मसलन 8 बजे। ये मसलन 8 बजे अपने पास से कह रहा हूं मैं, हमें क्या मालूम कौन सा फैसला कितने बजे उतर रहा है, हम तो नहीं जानते, ये समझाने के लिए अर्ज कर रहा हूं। दुआ तुमने पहले कर ली हुई है, तकदीर उतरी बात में, मेरे हुजूर ने फरमाया इस तकदीर को आने दो, दुआ इसे नीचे आने ही नहीं देगी, दुआ जीत जाएगी और ये तकदीर तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचा सकेगी। यह दूसरी हालत मेरे हुजूर ने इरशाद फरमाई। तीसरी बात रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अगर दोनों का जमाना एक हो गया, इधर से तुमने दुआ की, उधर से तकदीर उतरने लगी, यानी यूं समझो कि 8 बजे तुमने दुआ की, 8 ही बजे तकदीर उतरने लगी, तो अब क्या होगा? ये दोनों आसमान और जमीन के दरमियान हदीस के अल्फाज समात कर लीजिए, यातलिजानी लयल्तकियानी बैन अस्समाई वल अर्दी फयातलिजान। ये दुआ वो तकदीर आसमान और जमीन के दरमियान मुलाकात करती है, यातलिजान यातलिजान, तकदीर चाहती है मैं बरस जाऊं और बंदे को गिरा दूं, दुआ कहती है हट नहीं गिरने दूंगी।
तकदीर गिरना चाहती है, दुआ रोकना चाहती है, तो कभी वो ऊपर या अताली जान जोर आजमाई होती रहती है, हुजूर फैसला क्या होगा? फरमाया कि फैसला ये होगा इला यौमिल क़ियामा, वो क़यामत तक आसमान और जमीन के दरमियान लड़ती ही रहेंगी, इधर बंदा खुशहाली वाली जिंदगी गुजार कर मर कर अल्लाह के पास भी जा चुका होगा। माना क्या हुआ? इस हालत में भी ये तुम्हारी दुआ तकदीर को तुम पर बरसने नहीं देगी। इस एक हदीस पाक से मैं समझता हूं कि आपको मुकम्मल समझ आ गई कि दुआ कितनी अहमियत वाली शय है। इसलिए हुजूर फरमाया करते थे कि अद्दुआ सिलाहुल मुमिन, दुआ तो मोमिन का असलहा है, असले के साथ किसी आने वाले दुश्मन को रोका जाता है। हमें दुआ मुसलमान का असलहा है भाई, ये दुआ करने पर ये असलहा तकदीर के खिलाफ इस्तेमाल हो जाता है। अच्छा, इस पर बारीक बहस जो मैं यहाँ बयान कर ही नहीं सकता, मुझे आती ही नहीं है, वो यहाँ बयान करने वाली है भी नहीं है, वो क्लासरूम की बहस है कि फिर क्या, मैं इशारा भी नहीं करूँगा ऐसा ना हो कि कोई फिर फितने का शिकार हो जाए। सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, तो ये तीन हालतें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने दुआ और तकदीर के मुतालिक इरशाद फरमाई हैं। अगले बयानात के लिए अगला जुमातुल मुबारक व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह।